से मैं शेयर कर रही हूँ। अब बताइए, अब आ रहा है? हाँ मैम, ठीक है, ओके। सो दिस इज अ पेपर CHB 505 एंड वी आई बी टीचिंग यू इन सेक्शन ए, यस, नॉट इन सेक्शन बी। सो हाफ ऑफ द पेपर विल बी टेकन बाय माई सेल्फ, हाफ आई थिंक डॉक्टर लाल बहादुर, डॉक्टर लाल बहादुर ही है ना मेरे सामने? कौन है जिसका इस पेपर में एम टी बी में? कौन है? डॉक्टर लाल बहादुर है ना इसमें, इस पेपर में? यस मैम, ओके, यस मैम, हाँ, ही विल बी टीचिंग। So today will be your introduction class. So some of the terminologies we will be seeing, which will be used very often. So first I'll try to discuss that what is the background of environmental chemistry. So environmental chemistry, if you look at environmental chemistry, what why is so environment important nowadays? So we are focusing on that environment. Ke upar dhyan diya jaye. Why? Because you are having so much of pollution, we are creating so much of havoc on this earth. आप खुद देख रहे होंगे बिना मौसम के बारिश हो रही है, इतना ज़्यादा temperature high होता चला जा रहा है अर्थ का। जो चीज़ें नहीं होती थी पहले, they are occurring nowadays, like hurricanes, tornadoes, they are all increasing day by day. Why? Because when the earth was formed, it had this nature of self-sustainment. What do you mean by self-sustainment? That it, whatever is present is sufficient to balance itself. Okay? What are we doing? We are unnecessarily disturbing this balance. ऐसे अगर आप ऐसा उस पे छोड़ दें और उससे आप उतना लीजिए जितना आप उसको लौटा सकिए, हम लोग क्या कर रहे हैं? एक्सप्लॉयटेशन। हम ले तो बहुत रहे हैं, दे कुछ नहीं रहे, ठीक है? सो वॉट इज सेल्फ सस्टेनमेंट? That you leave something behind for the future generations, and you take only that much which is basic requirement. We are not doing that. So what is happening? All these pollution and pollutants which are present. Pollutants, I will tell you. Matlab, what is pollutant? What is contaminant? Do the definition. Okay. So what is happening? जो भी आप earth में discharge कर रहे हैं, जो unwanted है, जो वहाँ पे नहीं चाहिए, वो सब उसका balance बिगाड़ रहा है. It is disturbing its balance, and in a way it is coming back to haunt us. That's why I will say the study of environment is very important nowadays. Why? Because we need to maintain our earth. Okay, aap kisi bhi universities mein dekhenge, jo bhi achhi universities hain, you have a full syllabus or course on this, plus you have schools of environmental chemistry. In fact, in BHU also you have IESD, which is Institute of Environmental and Sustainable Development. You also have MSc in Environmental Chemistry, which is run by Botany Department. Okay, we all are working also in this field. And Environmental Chemistry is again a branch which is very important. Why? Because chemists jo hote hain, ab aap log ek chemist ho gaye, because you have taken chemistry as your honors. Okay, so you are now a core chemist. So you should understand this, that when you become a chemist, then from a point of view of a chemist, how environment is important. केमिस्ट्री इज एट द हार्ट ऑफ एनी पॉल्यूशन. क्यों? क्योंकि जो भी केमिकल्स डिस्चार्ज हो रहे हैं, जो भी इनऑर्गेनिक मटीरियल डिस्चार्ज हो रहा है, जो भी ऑर्गेनिक मटीरियल डिस्चार्ज हो रहा है, इट ऑल कम्स अंडर केमिस्ट्री. नो अदर ब्रांच हैज दिस एक्सपर्टाइज ऑफ गिविंग यू रिलीफ फ्रॉम दिस. अगर हम डिस्चार्ज कर रहे हैं तो हम ही उसका तोड़ भी दे रहे हैं, और कोई नहीं दे सकता है. एंड केमिस्ट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एनवायरमेंटल साइंसेज, क्योंकि जो पॉल्यूशन का हार्ट है, जो आप बोलेंगे मेन जो मुद्दा है, वो क्या है? केमिकल्स. ज्यादातर फ्लोरा फौना भी आएगा, इकोलॉजी भी आएगा, आपका एनिमल्स भी आएंगे, मगर वो लोग ज्यादा इफेक्ट किससे हो रहे हैं? जो हम केमिकल्स एंड एवरीथिंग एल्स वी आर डिस्चार्जिंग, और अर्बनाइजेशन से जो हम काम कर रहे हैं. सो द केमिस्ट्री बिकम्स द हार्ट ऑफ दिस. सो फॉर यू आई एम टेलिंग यू ऑल दिस. व्हाई? बिकॉज मेनी ऑफ यू मे बी डूइंग लेटर ऑन एमएससी इन एनवायरमेंटल केमिस्ट्री और एनवायरमेंटल साइंसेस. So if from chemistry background, if you go to environmental sciences, you have lots of scope. ठीक है, क्या क्या स्कोप हो सकता है? आप मॉडलिंग में जा सकते हैं. मॉडलिंग का क्या मतलब हुआ? मॉडल्स प्रिपेयर करना, जो आपके सामने सिस्टम है उसको रेप्लीकेट करना.
और उसमें फिर आप रिसर्च करके बताएं कि ये मॉडल हमने प्रिपेयर किया जो हमारे अर्थ को रिजेंबल करता है, और इसका क्या आप कैसे इसको आप चेंज कर सकते हैं या प्रोटेक्ट कर सकते हैं, या क्या आप उस मॉडल के बेसिस पे मैथमेटिकल कैलकुलेशंस के बेसिस आपका क्या सजेशन है. ओके, सो अ थ्योरेटिकल केमिस्ट कैन डू दिस. अगर आप थ्योरेटिकल केमिस्ट्री वाले पर्सन बनते हैं तो इफ यू वॉन्ट टू डू रिसर्च तो आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से जा सकते हैं, क्योंकि ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंस बहुत बड़ी कैटेगरी है. ठीक है, अगर आप इंस्ट्रूमेंटेशन पार्ट में बहुत इंटरेस्टेड हैं कि ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट डिवाइस बनाइए, तो आप इलेक्ट्रिकल केमिस्ट्री से जा सकते हैं, पूरा इंस्ट्रूमेंटेशन पार्ट सीख के अच्छी तरीके से. ओके, अब अगर आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से जाना चाहते हैं तो वहां से भी जा सकते हैं, क्योंकि इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंस एक बड़ी कैटेगरी है. सो दिस केमिस्ट्री इज अ गुड. हाँ बोलिए. Sorry for interruption. There are someone in the chat box, ma'am, who have just mentioned in the chat box that you have just sent the link to also to the student who have just passed out the BAC. So just provide the information to all these guys, ma'am. The link has been sent to them also. Yes, so, ma'am. Good morning, ma'am. Okay, it's fine. You can leave. If the link has gone to you, you was who has passed out, they can just leave. पूरे बैच को चला गया ना, इसलिए बोल रहा हूँ. अच्छा, पूरे बैच को चला गया है. ओके, देन वो ऑफिस की गलती होगी. आई विल टेल देम टू करेक्ट इट, फॉर टुडे यू जस्ट लीव. ओके, आर यू हियर? आर यू एबल टू हियर मी और यू हैव लेफ्ट? नो, आई थिंक दैट सीनियर हैज गॉन, मैम. ओके, so I'll tell the office maybe they have made a mistake. वो last year और इस साल का batch combine कर दिया उन्हें classroom में जाके. I'll tell him to do it. So for today, if anybody gives this information chat box, just tell them to leave. Are you able to type or should I type there? Okay, ma'am, we will just type. We can do that, ma'am. Okay. So if we want to sustain this environment, we have to be very cautious. And so some terminologies which you will be coming across very regularly, these are common terminologies. जो कोई भी आदमी बोलता है ये यूज करता है. एक केमिस्ट उसको ज्यादा यूज करेगा या साइंटिस्ट उसको ज्यादा प्रॉपर तरीके से यूज करेगा. ठीक है, वॉट इज अ पॉल्यूटेंट? फर्स्ट टर्मिनोलॉजी. अ पॉल्यूटेंट इज अ सब्सटेंस विच इज प्रेजेंट इन नेचर इन ग्रेटर देन नेचुरल अबंडेंस ड्यू टू ह्यूमन एक्टिविटी. Okay, so what is happening? This substance is already present in nature, but due to our actions, we are discharging them beyond a certain limit. And what is that limit? That they are becoming detrimental. Detrimental means harmful. So they are becoming harmful for us. Then they come under the category of pollutants. Okay, so like lead, mercury, sulfur dioxide, carbon monoxide, they are already present in the environment. But because of our actions like transport vehicles में आप यूज करते हो, जो गैसोलीन उसका जब आप बर्न करते हो तो फिर आपका इसमें से सल्फर डाइऑक्साइड निकलेगा, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स निकलेंगे. सो दीज आर वेरी हार्मफुल फॉर द एनवायरमेंट. नाउ अनदर टर्म कम्स, कंटामिनेंट. आपसे ज्यादातर पूछा जाएगा व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ पॉल्यूटेंट एंड अ कंटामिनेंट. ओके, सो योर बेसिक कॉन्सेप्ट शुड बी वेरी क्लियर. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ पॉल्यूटेंट and what is the difference between a contaminant? Okay, dekhiye, pollutant is already present in nature, contaminant does not occur in nature, but it is introduced by human activity. Or say example like chlorine gas which escaped from Delhi railway track near Florida and it became very harmful. To ye nahi present hai, hamari actions usko discharge kar rahe hain aur ultimately harm de rahe hain एनवायरमेंट को या ह्यूमन बींग को या किसी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स को, चाहे प्लांट्स हो चाहे एनिमल्स हो. ओके, देन दे बिकम अ कंटामिनेंट. सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द टू? पॉल्यूटेंट इज ऑलरेडी प्रेजेंट बट इट एक्सीड्स अ सर्टेन लिमिट दैट बिकम्स हार्मफुल. कंटामिनेंट इज नॉट प्रेजेंट, वी आर डिस्चार्जिंग इट बाय आवर ओन एक्शंस एंड देन दे बिकमिंग हार्मफुल. क्लियर? बिटवीन अ पॉल्यूटेंट एंड अ कंटामिनेंट. ओके, नाउ नेक्स्ट again two sets of terms will come to receptor and sink. Okay, now receptor, the name itself is indicating. Reception ka kya matlab hota hai?
किसी को आमंत्रित करना या किसी के ऊपर जो इफेक्ट हो रहा है, रिसेप्टर का मतलब क्या हुआ, जिसके ऊपर इफेक्ट हो रहा है. तो रिसेप्टर द मीडियम विच इज इफेक्टेड बाय अ पॉल्यूटेंट, दैट इज अ रिसेप्टर, द मीडियम विच इज इफेक्टेड बाय अ पॉल्यूटेंट. ओके, अब नाउ फोटोकेमिकल स्मॉग. फोटोकेमिकल स्मॉग क्या होता है ये हम डिटेल में पढ़ेंगे एयर पॉल्यूशन, ठीक है. अभी के लिए बस आपको बता दें, या कुछ और का भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे सल्फ्यूरिक एसिड का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं. कोई भी चीज जो हमको इफेक्ट कर रही है, दैट इज नोन एज रिसेप्टर. तो जैसे मैन इज द रिसेप्टर ऑफ फोटोकेमिकल स्मॉग, मैन को फोटोकेमिकल स्मॉग इफेक्ट करता है कैसे, लंग्स को, आपको सांस लेने में तकलीफ होगी, तो मैन इज द रिसेप्टर ऑफ दैट. तो एनीथिंग विच इज गेटिंग इफेक्टेड बाय अ पॉल्यूटेंट दैट बिकम्स अ रिसेप्टर फॉर दैट. सो एन एग्जाम्पल ऑफ रिसेप्टर इज मैन हु इज इफेक्टेड बाय फोटोकेमिकल स्मॉग, राइट. लाइक एक दूसरा एग्जाम्पल लिखा हुआ है, ट्राउट फिंगरलिंग्स आर रिसेप्टर्स ऑफ डाइजिन इन वाटर विच कॉजेज देयर डेथ. ओके, सो दिस इज अनदर एग्जाम्पल, जो फिश के आपके टैडपोल्स होते हैं दे आर गेटिंग इफेक्टेड. सो दैट इज अनदर एग्जाम्पल, दे आर द रिसेप्टर ऑफ एल्ग्रीन विच इज डिस्चार्ज इन वाटर बॉडीज. ओके, नाउ सिंग, नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द टू. रिसेप्टर इफेक्ट होगा उस पॉल्यूटेंट से, उसको रिटेन नहीं करेगा, ठीक है. अगर आपके एनवायरमेंट में प्रेजेंट है कोई पॉल्यूटेंट, आप उसे इफेक्ट हो रहे तो आप रिसेप्टर हो गए. सिंक क्या करेगा, उसको रिटेन भी करेगा. ओके, सो सिंक वॉज इज वॉट द मीडियम विच रिटेन्स एंड इंटरैक्ट्स विद अ लॉन्ग लिव पॉल्यूटेंट, और उस प्रोसेस में डैमेज भी हो सकता है उसको रिटेन करने के प्रोसेस में, ठीक है. उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल जैसे आप देखिए मार्बल, मार्बल के जो भी मॉन्यूमेंट्स बने, जैसे आपका ताजमहल है, ताजमहल इज अ वेल नोन एग्जाम्पल. वॉट इज हैपनिंग इन ताजमहल, अगर एसिड रेन होती है, एसिड रेन में क्या होता है, सल्फ्यूरिक एसिड होता है, नाइट्रिक एसिड होता है, HCl होता है, तीनों का कॉम्बिनेशन होती है. ओके, सल्फ्यूरिक एसिड ज्यादा होता है, सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो जाके आपके मार्बल में रिटेन हो जाता है. अब आप खुद जानते हैं मार्बल उसको रिटेन तो कर लेगा, मगर अल्टीमेटली क्या होगा, इट विल इंटरैक्ट. मार्बल क्या है, अगर केमिकल कॉम्पोजिशन मार्बल का बोला जाए तो क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट प्लस सल्फ्यूरिक एसिड में तो पूरा रिएक्शन हो जाएगा. Yes, so what is marble doing? Marble is absorbing, retaining. Huh? Yes? Just like ma'am, ki SO2 वहाँ पे दिल्ली में बहुत सारी industries हैं ma'am, वो SO2 convert हो जाते हैं H2SO4 में, and then calcium carbonate they act as adsorbent and they just adsorb lot retain, and due to which their color they get changes from the white to the yellowish brown. Yes, you're correct. Yes. So this is how it is happening. Like calcium carbonate, the marble is present. It is interacting with the sulfuric acid, which is already being retained by them. And in the process, what is happening? It is getting damaged. So ऐसा बता रहे yellow हो जाएगा. जो marble है, जो white pure marble है, उसको क्या होगा? Yellowish हो जाएगा. So the zinc is doing what? Zinc is retaining and interacts with the long-lived pollutant. अब जैसे ocean है, ocean को zinc मानते हैं आपका carbon dioxide के लिए. ठीक है, ओशन अपना कार्बन डाइऑक्साइड को रिटेन कर लेता है बाइकार्बोनेट जैसे, बाइकार्बोनेट आयन जैसे. एक लिमिट तक तो अच्छा है, उसके बाद वो भी डिट्रीमेंटल हो जाएगा. सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द रिसेप्टर एंड द सिंक. रिसेप्टर इज द मीडियम विच इज गेटिंग इफेक्टेड बाय अ पॉल्यूटेंट, एंड व्हाट इज सिंक डूइंग. सिंक इज द मीडियम विच रिटेन्स दैट लॉन्ग लिव पॉल्यूटेंट एंड इन द प्रोसेस में अल्टीमेटली गेट डैमेज्ड. ओके, सो अगेन टू टर्मिनोलॉजीज, रिसेप्टर एंड सिंक. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द टू, इज इट क्लियर ऑल ऑफ यू? Yes? ठीक है, ऑनलाइन ऑल्सो ऑल ऑफ यू, इज इट क्लियर? Yes, yes ma'am. Okay. Now we come to another terminology which we'll be using, pathways of a pollutant. Okay. Now what do you mean by pathways of pollutant? जरूरी नहीं जहां से pollutant create किया हो वहीं पर रह जाए, ठीक है. आपने pollutant create किया land पे, वो पहुंच गया water में, वो पहुंच गया air में, तो हमने क्या स्टडी करना है उसका? द मैकेनिज्म बाय विच द पॉल्यूटेंट इज डिस्ट्रीब्यूटेड फ्रॉम इट्स सोर्स, कैसे पहुंचा. सपोज आई क्रिएटेड सम पॉल्यूटेंट, या हमने अपने कोई ऐसे एक्टिविटी करी जिसके कारण हमने एक्सेस कार्बन मोनोऑक्साइड को डिस्चार्ज कर दिया एटमोसफियर में. हमने तो एक डिस्चार्ज किया लैंड पे, वो पहुंच गया एटमोसफियर में, वाटर में भी, तो कैसे पहुंचा सोर्स से, कैसे पहुंचा दूसरे सेगमेंट्स में.
that study we do on the pathways of a molecule. जैसे जो एग्जाम्पल आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, वो लेड टेट्राइथाइल लेड का है जो आपका यूज होता है गैसोलीन में एज एन एंटी नॉकिंग रिएजेंट, और ये पहुंच जाता है पानी में या फिर फूड चेन में, उसके बाद ये बहुत लीथल हो जाता है. ओके, सो व्हाट आर पाथवेज ऑफ अ पोल्यूटेंट? दैट द मैकेनिज्म बाय विच द पोल्यूटेंट इज डिस्ट्रीब्यूटेड फ्रॉम अ सोर्स इनटू द एनवायरमेंटल सेगमेंट्स. और एनवायरमेंटल सेगमेंट्स क्या है आप लोग सब लोग जानते हैं, लैंड, एयर, वाटर, यही तो है ना मेन सेगमेंट्स जो एनवायरमेंट के. तो कहाँ सोर्स और कहाँ पहुंच गया और किस तरीके से पहुंचा, तो क्या मैकेनिज्म था, दैट वी स्टडी अंडर पाथवेज ऑफ अ पोल्यूटेंट. ओके, नेक्स्ट इज स्पीशिएशन. नेक्स्ट इज स्पीशिएशन. नाउ दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टर्म. टू ऑक्सीजन स्टेट में मैम, हाँ मर्क्यूरी प्लस टू वो उतना हार्मफुल नहीं है. प्रॉब्लम क्या हुई, जो जिसने हार्म किया, जिसने पूरी पॉपुलेशन जापान की क्रिपल्ड कर दी, कितने लोगों का पैरालिसिस हो गया, जो बच्चे नए पैदा हुए वो बेचारे अपंग पैदा हुए, तो व्हाट वाज दैट, वो मर्क्यूरी नहीं थी. मिनीमाटा केमिकल कंपनी ने तो मर्क्यूरी डिस्चार्ज किया था वाटर बॉडीज में, वो क्या था, मिथाइलेटेड मर्क्यूरी था. बहुत सालों तक इस पर रिसर्च हुआ कि मर्कुरी मिथाइलेटेड मर्कुरी बना कैसे, पहले तो यही नहीं पता लगा कौन सी स्पीशीज इतनी हार्मफुल है, जिसने कितना नुकसान किया है. बाद में जब रिसर्च किया पता लगा वो तो मिथाइलेटेड मर्कुरी थी, CH3Hg+. ओके, दैट वाज दैट जो कल्प्रिट था यहाँ पे, इट वाज CH3Hg+, नॉट डाइमिथाइल मर्कुरी. डाइमिथाइल मर्कुरी इतनी हार्मफुल नहीं है, मगर हाँ डाइमिथाइल मर्कुरी को अगर आप पानी में फॉर्म करेंगे तो H+ आयन के प्रेजेंस में वो CH3Hg+ में कन्वर्ट हो जाएगी बड़ी इजीली. मगर सब अगर मर्कुरी की हम स्पीशीज देखना चाहें तो सबसे ज्यादा हार्मफुल क्या है, CH3Hg+. ओके, सो दिस मिसिंग लिंक, ये बहुत ही बात पता लगा कि वाटर बैक्टीरिया प्रेजेंट रहता है, एनारोबिक बैक्टीरिया, बैक्टीरिया दिस मर्कुरी किसके प्रेजेंस में, डिटेल में भी बाद में पढ़ाएंगे. बताइए क्या है उसका, अभी स्पीशिएशन नीड है, क्यों जरूरी है, व्हाई, बिकॉज़ वी हैव टू आइडेंटिफाई द डिफरेंट केमिकल स्पीशीज और फॉर्म्स ऑफ ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स व्हिच आर प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर और इन द एनवायरनमेंट. व्हाई, बिकॉज सम स्पीशीज मे बी मोर हार्मफुल एज कंपेयर टू द अदर्स, वी हैव टू आइडेंटिफाई दोस स्पीशीज व्हिच आर हार्मफुल. After today's so many years of research, we know that methylated mercury CH3Hg+ is very harmful. Okay, and dimethylated mercury is less harmful as compared to methylated mercury. So that is the need of this speciation. So what is speciation? How you define it? The different chemical forms or species of inorganic, organic, or organometallic compounds which are present in the environment. Okay. Now one more thing which is not mentioned here is your threshold limit value. Threshold limit value. ये लिख लीजिए आप लोग. Threshold, threshold, T H R E S H O L D. Threshold limit value. Threshold limit value. Threshold का मतलब क्या होता है? Saturation point. Saturation value. क्या बोलेंगे, डिमार्केशन. तो अब थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू का मतलब क्या हुआ, एक ऐसी लिमिट की थ्रेशोल्ड जिसको अगर हम क्रॉस कर जाएंगे तो हार्मफुल हो जाएगा. ठीक है, तो अगर हम एनवायरमेंटल केमिस्ट्री की टर्मिनोलॉजी में इसको यूज करेंगे तो थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू क्या इंडिकेट करेगा, इट इज इंडिकेटिंग द मैक्सिमम परमिसेबल लिमिट ऑफ एनी पॉल्यूटेंट विच वी कैन एंड्योर और विच इज वाई विच इज नॉट हार्मफुल. थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू इज दैट लिमिट टू विच अ हेल्दी वर्कर, हम आप
is exposed to a pollutant for suppose 8 hours and we don't have any adverse effect. ठीक है, तब वो उसकी threshold limit value. जहां तक आपको एक्सपोज किया गया आपके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ा वो उसकी थ्रेशोल्ड लिमिट वाली है. उस लिमिट के बाद अगर आपके ऊपर फर्क पड़ने लगा तो वहां पे हमें स्टॉप कर देना. ठीक है, तो एक सबकी ये लिमिट देखी चेक की जाती है क्योंकि आप हम लोग बहुत लोग ऐसे जो माइंस में भी काम करते हैं जो केमिकल कंपनीज में भी काम करते हैं जो डिफरेंट एनवायरमेंट्स में काम करते हैं. ठीक है, तो वहां बहुत जरूरी होता है ये मॉनिटर करना कि एक हेल्दी वर्कर अगर किसी भी कंपनी में 8 घंटा काम कर रहा है उस एनवायरमेंट में तो उसका कितना एक्सपोजर है किसी पॉल्यूटेंट के प्रति, कितना वहां पे एनवायरमेंट में पॉल्यूटेंट प्रेजेंट है. एक लिमिट तक तो उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, उसके बाद क्या होगा उसके ऊपर कुछ सिम्टम्स दिखना शुरू हो जाएंगे, कुछ एडवर्स इफेक्ट दिखना शुरू हो जाएगा उसकी हेल्थ पे. दैट इज विट मीन्स वॉट यू हैव क्रॉस द थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू. सो वॉट इज दैट थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू? The concentration up to which a healthy worker can be exposed to a certain pollutant, and you have adverse effect on yourself, right? So that is your threshold limit value. Okay, am I clear, all of you? Am I clear? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes. Okay. So these are some of the terminologies. इसके अलावा भी कुछ terminologies आगे आएंगी. वो हम लोग डिस्कस करेंगे जैसे जैसे हम आगे पढ़ते जाएंगे. जैसे एल्बिडो आएगा अभी आपका, एसिडिन आएगी, बीओडी आएगा, सीओडी आएगा, काफी टर्म्स आएंगे जो आपके सिलेबस में मेंशन भी हैं. ठीक है, तो जैसे सब्शन वाटर पॉल्यूशन उसमें हम वहीं पे बताते चलेंगे उसको. ये कुछ कॉमन टर्मिनोलॉजीज हैं जो हम लोग हर जगह यूज कर सकते हैं. ठीक है, एल्बिडो जैसे एयर पॉल्यूशन में यूज करेंगे, बीओडी सीओडी ये जो है वाटर पॉल्यूशन में यूज करेंगे. तो जहां पे जो यूज करेंगे वहां बताते चलेंगे. ठीक है, सो फॉर टुडे दिस इज द टर्म लिस्ट ऑफ द सम ऑफ द टर्मिनोलॉजीज व्हिच आर वेरी कॉमनली यूज्ड इन एनवायरमेंटल केमिस्ट्री. राइट, नाउ वी स्टार्ट विथ योर फर्स्ट यूनिट आई विल से, दैट इज योर वाटर पॉल्यूशन. ठीक है, नाउ व्हाट डू यू मीन बाय पॉल्यूशन? सबसे पहले हमको ये बताइए, फिर हम आएंगे वाटर पॉल्यूशन क्या होता है. कोई भी बताए हमको पॉल्यूशन का मतलब क्या समझते हैं? इतना बताया आपको पॉल्यूटेंट क्या है, कंटामिनेंट क्या है, तो पॉल्यूशन का कुछ मतलब समझ में आता है? सुना कि पॉल्यूशन हो रहा है, क्या मतलब? मैम, इंक्रीज इन द कंटेंट ऑफ पॉल्यूटेंट इन अ मीडियम. मैम, यू आर पार्शियली करेक्ट, हाफ करेक्ट है. मैम, डेविएशन फ्रॉम द हेल्दी कंडीशन ऑफ द वाटर. That is the just consider that the healthy condition is the good quality where the pollutant is present, but the contaminant is not there. But if we just increase that up much more than threshold value, so they are just in the unhealthy condition of the water. So we are just calling it the water pollution. What do you mean by healthy condition of water? What parameters healthy you are referring to? If you yes, say ma'am. Healthy condition, healthy condition. Let us consider that ki if I have in the water. I have some of the chemicals, not just I am just giving the accurate chemicals, but let us consider that if chemical is present, but that is up to a certain level, they are not just affecting the life of the other organism. But if we just increases the chemical concentration much more than that, so now we are, now I am just calling it the unhealthy condition. Okay, you are correct in a way, but what I will define it more in more scientific term. If it affects the physical, chemical and biological properties, what do you want to say it will be included? Sara parameter aa gaya na usme? Yes, ek water ka physical parameter hoga, ek water ka chemical parameter hoga, ek water ka biological parameter hoga. If you are affecting all the aspects, then if you are not affecting, then it means it's a clean system or pure water. But if you are affecting the physical, chemical and biological properties of any system, then what you are doing it? You are changing it from its pure system to its impure system. Okay? Yes, ma'am. So if I talk in terms of water pollution, it means what? I have changed the physical, chemical and biological properties of water. Now it is unfit for any suitable use. So that becomes water pollution. Water pollution. Similarly, no, ma'am.
ओके हाँ बोलिए नथिंग मैम नथिंग ओके नथिंग ओके सो इज इट क्लियर व्हाट आई टोल्ड यू यस मैम आई गॉट इट या ओके आई विल डिस्कस दिस इन डिटेल आल्सो मैंने आपको ये क्यों बताया क्योंकि वाटर पॉल्यूशन की कैटेगरीज होती है वाटर पॉल्यूशन की कैटेगरीज होती है सबसे पहला तो पॉल्यूशन का क्या मतलब है डिविएशन फ्रॉम इट्स प्योर सिस्टम अब प्योर का क्या मतलब हुआ कि हमने उसकी सारी प्रॉपर्टीज को मॉनिटर किया फिजिकल केमिकल एंड बायोलॉजिकल ठीक है एयर के लिए भी हो सकता है वाटर के लिए भी हो सकता है लैंड के लिए भी हो सकता है तो पॉल्यूशन क्या हुआ दैट इज द डिविएशन विच इज फ्रॉम इट्स प्योर एस्पेक्ट्स टूवर्ड्स दैट विच बिकम्स विच मेक्स इट अनसुटेबल फॉर एनी स्पेसिफिक यूज दैट इज द मीन्स आपने सिस्टम को इतना ऑल्टर कर दिया है कि जो उसका प्रॉपर एप्लीकेशन था यूज था अब वो उसके हिसाब से नहीं बचा ठीक है अब हम वाटर पॉल्यूशन की अगर बात करें क्योंकि पॉल्यूशन तो एक जनरल टर्मिनोलॉजी है वाटर पॉल्यूशन की बात करें तो हमने पानी का फिजिकल केमिकल और बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज वी हैव चेंज्ड सो मच दैट इट इज नॉट नाउ सुटेबल फॉर अ पर्टिकुलर यूज फॉर द इंटेंडेड यूज दिस इंटेंडेड यूज कैन बी फॉर एनी वन कैन बी फॉर मी कैन बी फॉर एनिमल फॉर एन एनिमल कैन बी फॉर अ प्लांट ऑल्सो ओके सो दिस ऑल्टरेशन इन द फिजिकल केमिकल एंड बायोलॉजिकल एस्पेक्ट ऑफ द वाटर प्योर वाटर सिस्टम इज अफेक्टिंग ऑल Not only me, you, that is human beings, it is also affecting your animals or the plants which are present in the water systems. Okay, so this alteration is known as water pollution. Now, if we look at the history, almost all the civilizations, they have been done on the banks of water. So water is necessary for the survival. You can live without food for many days, but you cannot survive without water. Okay, so water becomes the basic for any survival. It is the basic for any survival. That's why it is very important. Okay, so now what we are doing, agar aap pani ki baat kare to pani to bahut hai earth pe. Itna 3/4 of the earth is water only. But if you talk about pure water, to bahut kam hai. If I talk about pure water, jo drinking water hua, ya jo hume use ke liye water chahiye, bahut kam hai. हम आपको ये इसलिए बता रहे हैं कि ये भी एक बहुत बड़ा एरिया है रिसर्च का ओके कि हम जो पानी प्रेजेंट है अर्थ पे वो खारा पानी है वी ऑल नो दैट जो ओशन से पानी है दैट इज सॉल्टी वाटर हाउ कैन यू कन्वर्टेड इनटू वाटर विच कैन बी यूज बाय अस अभी क्या प्रॉब्लम है उस पानी को कन्वर्ट करने में प्योर वाटर में बहुत ज्यादा खर्चा है सो वी आर नॉट एबल टू डू इट वेरी इजिली अभी हम लोग वो टेक्नोलॉजी ढूंढ रहे हैं जिससे कि हम उस पानी को सस्ते तरीके से कन्वर्ट कर सकें इसीलिए हम क्या बोलते हैं कि हमारे पास जो यूजेबल वाटर है दैट इज वेरी लेस वो जो आपका रेन से आता है ग्राउंड वाटर में प्रेजेंट है वही से आप यूज कर रहे हैं ना समुद्र से पानी लाकर कहाँ यूज कर रहे हैं यस सो दिस इज अनदर एरिया ऑफ रिसर्च मे बी मेनी ऑफ यू कैन वर्क ऑन इट क्या पता आप ही कोई ऐसा कोई भी हो सकता है ना वो जो बोलते हैं कि जो ब्रेक थ्रू देता है Anybody can be a person who can give us breakthrough. So this is another area of research that how you can develop a technology which can convert cheaply the available water which is available on the earth into pure water which is suitable for us. Okay. So this you can just think on these grounds. जिसको environment में आगे पढ़ने में बहुत interest है those persons they can think on these all ideas okay that's why jahan jahan mujhe samajh mein aayega I'll give all these ideas to you right so you can work on this then sensing also aap kar sakte hain water ke wajah se jo pollutants present hain hamare paas aisi handheld technology ho ki aap kahin bhi leke jaye abhi aise bahar leke jaye aur aap wahan pe test karke bata de jo pani baras raha hai isme kitna pollutant hai क्योंकि जब भी आपकी फर्स्ट रेन होती है उसका आप बहुत इंडिकेशन देते हैं कि कितना पॉल्यूशन है फर्स्ट रेन इसीलिए हमेशा बोलते हैं ना उसको अवॉइड करना चाहिए क्योंकि जितने भी पॉल्यूटेंट्स आपके रहते हैं अर्थ के ऊपर वो सारे आ जाते हैं धूल के नीचे फर्स्ट रेन में ओके सो सपोज वी कैन डेवलप दैट टाइप ऑफ टेक्नोलॉजी ऑल्सो विच कैन इमीडिएटली गिव अस द आंसर फॉर दिस दिस इज अनदर एरिया सो ये टेक्नोलॉजी रिलेटेड एरिया हुआ ये टेक्नोलॉजीज रिलेटेड एरिया हुआ इस आपको क्या बताया मैथमेटिकल मॉडलिंग कर सकते हैं मैथमेटिकल मॉडल प्रिपेयर कर सकते हैं सेंसर्स प्रिपेयर कर सकते हैं जो कोई भी एस्पेक्ट जो है पॉल्यूशन का स्टडी करें जैसे कि कितना अमाउंट ऑफ पॉल्यूटेंट है क्वांटिटेटिव एनालिसिस करें या ऑन स्पॉट एनालिसिस करें
ठीक है, या आप ऐसी टेक्नोलॉजी बना सकते हैं जो चीपली वाटर को कन्वर्ट कर सके, ठीक है. सो मेनी एस्पेक्ट्स यू कैन स्टडी, दे आर डिफरेंट वेज ऑफ स्टडिंग इट. सो दीज वाटर रिसोर्सेज ऑन द अर्थ दे आर डिप्लीटिंग वेरी फास्ट एंड वी नीड सम टेक्नोलॉजीज विच कैन कन्वर्ट देम चीपली इनटू द अवेलेबल वाटर सिस्टम्स. नाउ प्योर वाटर इज कंसिडर्ड, ये जो मैंने आपसे अभी जस्ट डिस्कस किया उसको हम यहाँ पे दिखा भी दे रहे हैं, वेयर इट इज रिटन. I'll give you this PDF, all of you. Okay. Pure water is considered to be that which has low dissolved and suspended solids and obnoxious gases as well as low in biological life. So this is a definition of pure water. Pure water is considered to be that which has low dissolved and suspended solids and obnoxious matlab hua aapka harmful gases, obnoxious gases as well as low in biological life. Such a high quality of water may be required only for drinking purposes, while for other uses like agriculture industry, the quality of water can be quite flexible. Okay, and water polluted up to a certain extent can also be regarded as pure. So pure, it means what? That it is a terminology which depends upon its use. Agar aap isko pilane ki baat kar rahe hain, to usme koi bhi suspended solids और गैसेस नहीं प्रेजेंट होने चाहिए, मगर अगर आप इंडस्ट्री के लिए बात कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा पोल्यूशन उसमें अलाउ कर सकते हैं. दैट इज योर प्योर वाटर. नाउ वाटर पोल्यूशन, द डेफिनेशन इज गिवन. वाटर पोल्यूशन इज एडिंग ऑफ एनी सब्सटेंस इन वाटर और चेंजिंग ऑफ वाटर्स फिजिकल एंड केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स इन एनी वे which interferes with its use for legitimate purposes. ये जो मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी, any change in its physical, chemical or biological properties which interferes or which makes it unsuitable for any intended use or practical use, that is water pollution. Legitimate use का purpose का मतलब ही वही हुआ. Legitimate purpose माने intended purpose, legal purpose. वो क्या हो सकता है? तो आपका use है. So it makes it interferes with its legitimate purposes. So the polluted water, it means what? That water contains foreign substances which are added in it, and it alters the physical, chemical or biological properties of water, and it renders it unfit for your domestic use or any practical use. Now according to Water Act 1974, they have given you this proper definition of water pollution. Water pollution means contamination of water or such alteration of the physical, chemical or biological properties of water or such discharge of any sewage or trade effluent or any other liquid, gases or solid into the water which may or likely to create a nuisance or render such water harmful or injurious to public health or safety or to domestic, commercial, industrial, agricultural or other legitimate uses और the life and health of plants or animals or of aquatic organisms. तो आप इसको अगर ये डेफिनेशन देखेंगे जो वाटर एक्ट ने 1974 में दिया, दिस कवर्स एवरीथिंग विच वी हैव डिस्कस्ड. ओके, सो दिस इज द मोस्ट प्रॉपर डेफिनेशन. नाउ वी कम टू वाटर पॉल्यूटेंट. अच्छा, वाटर पॉल्यूशन के पहले हम चाहेंगे आपसे बात करना, व्हाट इज द टाइप्स ऑफ वाटर पॉल्यूशन. अच्छा, कॉजेस बताइए वाटर पॉल्यूशन, क्योंकि सबको मालूम है क्या कॉज हो सकता है, तो आप ही लोग बताइए. मैम, पहला तो हो गया कि जैसे जैसे हम लोग का इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, लग रहा है कि इंडस्ट्री से डिफरेंट टाइप के केमिकल्स और उसके जो वेस्ट मटेरियल होते हैं वो पानी में जाते हैं, तो विच ऑल्सो एक्ट एज ए not a pollutant but they act as a mam contaminate kar rahe hain, isse water pollution ho rahe hain. ha matlab wo ek aspect water pure water ka effect kar rahe hain. You are correct, yes. So dekhiye kuch jo aapne ek bataya wo ek part hai, aapne bataya urbanization na, ye aapne hi bataya jo aayega kisme, aur urbanization mein. Yes ma'am. Ek dekhiye aap yahan pe agar dekhenge to isme teen char hi points bola gaya hai jo cause hai water pollution ka. Ek, growing population. जितना पॉपुलेशन ग्रो करेगी उतना ज़्यादा आपका वेस्ट डिस्चार्ज करेगी, पानी को यूज़ कर रही है ये क्लीन वाटर को और वेस्ट को डिस्चार्ज कर रही है वाटर बॉडीज़ में. तो
तो यूज तो कर ही रही है, दूसरा उसको गंदा भी कर रही है, अनफिट भी बना रही है, ठीक है। फिर आपका रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन है, जो अभी आपने बताया कि हम लोग इतना ज्यादा प्रोग्रेस में लग गए हैं कि हम जितना पानी है हमारे पास स्टोर्ड सारा तो यूज करते चले जा रहे हैं और कुछ बच नहीं रहा है साफ पानी जिसको बोला जाए। थोड़े दिन में क्या हो जाएगा, पीने के भी पानी की प्रॉब्लम होने लगेगी। ओके, आप वही जो पानी है उसी में आप बिल्डिंग्स में भी दे रहे हो, एग्रीकल्चर में भी यूज कर रहे हो, और पॉपुलेशन बढ़ती चली जा रही है, कोई इस पर रोक नहीं है, तो यू आर क्रिएटिंग सो मच बर्डन ऑन एनी रिसोर्स विच इज नेचुरली प्रेजेंट। आप उसको पैदा तो कर नहीं सकते हो, इट इज नेचुरली प्रेजेंट, सो यू आर क्रिएटिंग सो मच बर्डन ऑन द एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज। तो अर्बनाइजेशन इज वन, रैपिड अर्बनाइजेशन। मैम, एल्गल ब्लूम्स ड्यू टू एक्सेस ऑफ न्यूट्रिएंट्स, एक्सेस ऑफ न्यूट्रिएंट इज अ पोल्यूटेंट मैम, कैन आई, वैसे एग्रीकल्चर कैटेगरी में उसको डिस्कस करेंगे, मॉडर्न एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस में वो आ जाएगा। हां बताइए मैम, एज वी आर जस्ट ड्यू टू द इंक्रीजमेंट ऑफ द ग्रीन हाउस गैसेस, सो ड्यू टू व्हिच द टेंपरेचर दे जस्ट राइजेस much more than the earlier time, so due to which the oxygen which are present in the water, so they are also just depleting, they are just removing it from the H2O. What's about the oxygen they must have to present, so they are just losing it. So is this the lack of the oxygen in the water is also the pollutant? Yes, exactly. Dissolved oxygen is a very important parameter for any water body. If you are reducing the amount of dissolved oxygen in water, you are polluting the water body. जो parameters discuss करेंगे अभी हम आगे water pollution में, उसमें dissolved oxygen एक बहुत important parameter है, क्योंकि dissolved oxygen का एक limit है 4 ppm to 8 ppm. ppm is parts per million. Okay, ppm एक unit है जो बोलते हैं parts per million, और कोई भी water parameter को estimate करने के लिए ppm ही use करते हैं. parts per million का मतलब हुआ milligrams per liter. कितना milligram present है एक liter में, ये जरा आप लोग याद कर लीजिए क्योंकि आप लोग इसमें बहुत कंफ्यूज होते हैं. ओके, पार्ट्स पर मिलियन पीपीएम मैं बोल रही हूँ, इसका मतलब मिलीग्राम्स पर लीटर. तो अगर डिसॉल्व ऑक्सीजन की बात करें तो उसका जो नॉर्मल रेंज है जितना पानी में प्रेजेंट होना चाहिए 4 टू 8 पीपीएम है, उससे नीचे अगर चला गया तो वो वाटर अनफिट है. इसके लिए जो प्लांट्स वहां प्रेजेंट, जो फिशेज वहां प्रेजेंट है, वो नहीं सर्वाइव कर पाएंगे, वो वाटर बॉडी पोल्यूटेड मानी जाएगी. तो डिसॉल्व ऑक्सीजन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर, और आपने एक तरीका बताया जिससे हम डिसॉल्व ऑक्सीजन खत्म कर रहे हैं, बहुत सारे और तरीके हैं जो हम इंडस्ट्रियल वेस्ट डिस्चार्ज कर रहे हैं उससे भी डिसॉल्व ऑक्सीजन को खत्म कर रहे हैं. जो हाँ, पेट्रोलियम लीकेज से भी खत्म कर रहे हैं, क्योंकि वो ऊपर जाके एक लेयर बना देता है, उससे भी ब्रीथिंग ऑक्सीजन आपका नहीं डिसॉल्व हो सकता है, क्योंकि डिसॉल्व ऑक्सीजन तो आप मिला नहीं रहे हो, वो तो जाके अपने आप इंटरैक्ट करके जा रहे हो. तो यस, यू आर करेक्ट, that is also one way in which we are decreasing the amount of dissolved oxygen in water bodies. Okay, then we have urbanization ke baad use of modern technology. So use of modern technology mein kya aayega, jo hum plastics ko discharge kar rahe hain, nitrogen fertilizers abhi kisi ne bola bhi tha, somebody told na ki abhi hum eutrophication kar rahe hain, bata fertilizer ko आपने यूट्रिफिकेशन नहीं बोला था, आपने बोला था हम जो एग्रीकल्चर वेस्ट को उसमें डाल रहे हैं. यस, इट इज करेक्ट, हम जो डाल रहे हैं उससे बहुत इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि आप अगर कोई भी पोटेशियम नाइट्रोजन और फॉस्फोरस कंटेनिंग कंपाउंड, ये याद रखिएगा, एनपीके, अगर याद रखेगा एनपीके याद कर लेंगे तो हमेशा याद रहेगा, एनपीके नाइट्रोजन फॉस्फोरस एंड पोटेशियम कंटेनिंग कंपाउंड जो भी आप वाटर बॉडी में डिस्चार्ज करते हैं वो कहाँ से आता है, जनरली फर्टिलाइजर्स में है, या कहीं पे भी आप जो इंसेक्टिसाइड्स में कहीं भी आप यूज कर रहे हैं उसको, तो क्या होगा, वो जब पानी में पहुंचता है तो वहां पे ऐसी स्थिति बना देता है कि एल्गी जो होती हैं उनका ब्लूम आ जाए. ओके, कभी कभी आप देखते होंगे कोई कोई वाटर बॉडी एकदम क्लियर थी, जैसे गांव में देखिए पॉन्ड्स जो थे पहले, अगर आप आज के 10-20 साल पहले देखे होंगे, आपके पापा लोग ये बात बताते होंगे कि ये पहले पानी एकदम क्लियर था, हम इस तालाब को यूज कर रहे थे, आज वो कैसा दिखता होगा, दलदल जैसा हो गया होगा, कि उसमें अब एकदम एल्गी का ही ग्रोथ है, बस ग्रीन ग्रीन हो गया है और आप उसका कोई यूज नहीं कर पा रहे, ये किस लिए हुआ, क्या क्या रीजन था? हाँ, कोई कुछ बोल रहा था, बोलिए. इंक्रीमेंट इन बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड. हाँ जी,
मैम इंक्रीज ऑफ बीओडी मैम बायोलॉजिकल नो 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 बीओडी इज कम्प्लीटली डिफरेंट, जो मैं बोल रही हूँ उससे कम्प्लीटली डिफरेंट है. मैं बात कर रही हूँ आपका नाइट्रोजन फॉस्फोरस एंड पोटेशियम का जो हम कंपाउंड्स डाल रहे हैं. आप जो बात कर रहे हैं बीओडी, इट इज कम्प्लीटली डिफरेंट. इट इज बेस्ड ऑन ऑर्गेनिक पोल्यूशन ऑफ वाटर बॉडी. वो हम बाद में डिस्कस करेंगे ओके. लेटर ऑन वील डिस्कस रिगार्डिंग दैट ऑल्सो. नाउ वॉट आई एम टेलिंग यू is regarding those nitrogen or phosphorus or potassium which we are discharging into the water body. ठीक है? BOD indicates the organic load of any water body. और वो degradable है. वो degradable है. मतलब आप अगर suitable microorganisms को add कर देंगे water body में तो आप उसको degrade कर सकते हैं. वो वाला load दिखाता है. हम यहाँ किसकी बात कर रहे थे? Nitrogen, phosphorus, potassium compounds के. जो डिग्रेडेबल नहीं होते, बहुत समय तक प्रोसेस में रह करते हैं. ठीक है? इज इट क्लियर? यस मैम. ओके. जैसे जिस फर्टिलाइजर्स में फॉस्फेट्स और नाइट्रेट्स प्रेजेंट होता है, उसमें क्या होता है कि ये वाटर बॉडी कैसे पहुंचेगा? पानी बरस गया, सपोज इसे बरस रहा है. अब यहाँ पे आपने कोई फर्टिलाइजर डाला है, ये वॉश आउट होकर गंगा जी में चला गया या कहीं पर चला गया. जैसे हम गाँव की बात कर रहे थे, वहां पर फर्टिलाइजर डाला, तालाब में आ गया. ठीक है? अब ये क्या करेगा? जो ग्रीन ग्रीन होते हैं ना, जो आप देखते हैं उसके ऊपर होता है, वो एल्गी होती है. जब उसको नाइट्रोजन फॉस्फोरस एंड पोटेशियम मिलता है तो उसका ब्लूम हो जाता है. उसको बहुत अच्छी कंडीशन मिलती है, इसमें ग्रो करता है. धीरे धीरे करके वो इतना ज्यादा ग्रो कर जाएगा कि जो आपकी पानी, जो वाटर बॉडी रहती है, जो क्लियर रहती है, उसको पूरा ऑक्यूपाई कर लेगा. और वो जो क्लियर वाटर बॉडी होती है उसको हम लोग बोलते हैं ओलिगोट्रॉफिक कंडीशन. उसको हम बोलते हैं ओलिगोट्रॉफिक कंडीशन. OLIGOTROPHIC, ओलिगोट्रॉफिक कंडीशन. ठीक है? अब जब वो खूब एक्सेस ब्लूम वहां पे हुआ, तो जो ग्रीन ग्रीन दिखता है पूरा भर गया, उसको जो भर दिया उसको क्या बोलेंगे? यूट्रोफिकेशन. यूट्रोफिकेशन यूट्रोफिक कंडीशन हो गई. ओलिगोट्रॉफिक कंडीशन क्या होती है? क्लियर वाटर बॉडी. और यूट्रोफिक कंडीशन क्या होती है? एल्गल ब्लूम होने से जो वाटर बॉडी की कंडीशन रहती है. डिटेल में भी बताएंगे. ठीक है? यहां आपको ये सब चीजों से रिलेट करने की कोशिश करना है जो आपने देखा हुआ है, जो आपको तुरंत समझ में आएगा. बहुत बार आपने देखा होगा कि क्यों पानी हमारा मार्शी लैंड बन गया. अच्छा वाटर बॉडी था, पॉन्ड था, इसमें आपके एनिमल्स आते थे, ह्यूमन बींग्स भी पानी को इस्तेमाल करते थे. अब क्या हो गया कि दलदल जैसा हो गया. वो जब एल्गी बहुत बढ़ने लगती है ना, तो पूरा जो पानी क्लियर बॉडी होती है वो देखेंगे आप, धीरे धीरे मार्शी लैंड बन जाती है, दलदल जैसा हो जाएगा. और फिर वो किसी भी पर्पज के लिए सूटेबल नहीं बचता है, ना उसको ह्यूमन बींग्स यूज कर सकते, ना एनिमल्स वहां पे आके पानी पी सकते हैं. ये किसके कारण होता है? फर्टिलाइजर्स में जो नाइट्रोजन एंड फॉस्फेट प्रेजेंट है. मैम ये आल्सो, हां मैम, ये भी देखा गया है कि जहां पे एल्गल ग्रोथ होते हैं तो वहां पे देखते हैं, जहां पे लैंड बन जाते हैं, पॉन्ड पॉन्ड कन्वर्ट्स इनटू दलदल, जस्ट लाइक दलदल एरियाज मैम और लैंड. सो द हाइड्रोजन कंसंट्रेशन इज लिटिल बिट मच मोर देन द their surrounding areas. हाँ, obvious है, क्योंकि जैसे जैसे वो pollution बढ़ता जाएगा, अभी algae की शुरुआत हुई तो bacteria भी आएगा, तो बहुत कुछ हो जाएगा ना फिर वहां पे. वो तो एकदम useless हो जाता है इसीलिए. Okay, so I think this covers everything. देखिए यहाँ पे जो हमने बताया था आपको, चार फोर हमने आपको बताया था ना causes of water pollution. एक तो growing population, दूसरा रैपिड अर्बनाइजेशन, तीसरा एक्सेस यूज ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, एंड फोर्थ मॉडर्न एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, जिसमें आपके जो आते हैं फॉस्फेट्स एंड नाइट्रेट्स. ओके, ऑल दीज आर द रीजंस कॉजेस ऑफ वाटर पॉल्यूशन. हमें लगता है यहाँ पर हम लोग स्टॉप करें, 11 बज रहा है. अब हमें देखना है टाइप्स ऑफ वाटर पॉल्यूटेंट्स और उसके बाद टाइप्स ऑफ वाटर पॉल्यूशन. दो चीज, टाइप्स ऑफ वाटर पॉल्यूशन हम पहले देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे वाटर टाइप्स ऑफ वाटर पॉल्यूटेंट्स. ठीक है? सो इज इट ओके फॉर एवरीबॉडी हू इज प्रेजेंट ऑनलाइन? यस मैम. यस मैम. यस मैम. यस मैम. ठीक है. लेट मी जस्ट टेक योर अटेंडेंस. अभी मीटिंग मत लीव करिए, अटेंडेंस लेने दीजिए.
नहीं है आप लोग को, जल्दी रहती है भागने की? इसमें आपको पूरा टाइम सही आ जाता है, जो जितने जो भाग जाएगा उसकी भी आ जाती है डिटेल। आप लोग सोशल में पता नहीं लगता ना कौन कब आया कब भाग गया, पूरा भी टाइम आता है कौन कितने बजे ज्वाइन किया, कौन कितने बजे भाग गया छोड़ के। देखिए करंट टाइम इज 10:06, करंट स्टार्ट टाइम देखिए उसमें आ रहा है, सब चीज़ आता है, स्टार्ट टाइम कितने बजे हुआ, एंड टाइम कितने बजे हुआ, एवरीथिंग इज रिकॉर्डेड इन दिस। ये देखिए पूरा आ गया, ठीक है, देखिए फुल आ गया। इसलिए आप लोग हम लोग को धोखा नहीं दे सकते हैं, हम लोग आप लोग से एक हाथ आगे ही हैं। देख रहे हैं, ये देखिए देखिए विश्वास हो गया ना, पूरा टाइम से आ जाता है। मैम आपका स्क्रीन नहीं दिख रहा है। हाँ नहीं नहीं मैं बच्चों को यहाँ पे दिखा दिया, उनको समझ में आ गया, वो लोग आपको बता देंगे कि पूरा दिखता है विद टाइम। क्या आपकी ऑफलाइन क्लास ले रहे हो मैम? यस द स्टूडेंट्स आर प्रेजेंट ऑफलाइन आल्सो, वी टेक बोथ नाउ ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन। ओके मैम। Hello everyone, you all can leave this meeting. Attendance nahi ho kya? Okay sir, okay Saurav sir. This is over. Attendance nahi hoga?